फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैं एक डॉक्टर रितु जैन, मैं एक होम्योपैथिक कंसल्टेंट हूँ और मैं आज इस टॉपिक पे बात कर रही हूँ वो है कोल्ड कफ इन इन्फेंट्स। इन्फेंट्स में जो भी कोल्ड कफ होता है, जो बीमारियाँ होती हैं उसके बारे में आज मैं बात करूँगी। ऑलरेडी मैं एक वीडियो आपको अपलोड कर चुकी हूँ जिसमें कि मैंने पूरा ट्रीटमेंट बताया है कि कोल्ड कफ के लिए स्पेशली बच्चों में इसके अलावा और क्या क्या बीमारियाँ होती हैं, इन्फेंट्स में और क्या क्या बीमारियाँ होती है, उस पर मैं एक वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, उसको आप पहले ज़रूर देखें। और बट मैं आज स्पेशली सिर्फ कोल्ड और कफ के बारे में बताना चाहूँगी क्योंकि ये सबसे ज़्यादा रनिंग बीमारी है इन्फेंट्स में, कि बहुत जल्दी जल्दी रन करता है और पेरेंट्स जाके उसमें एलोपैथिक कुछ मेडिसिन देते हैं जो कि पैरासीटामोल और अदर सिम्टम्स मेडिसिन होती है, जो कि कई बार डॉक्टर्स एंटीबायोटिक भी लिख देते हैं। और छोटे से बच्चे को इन्फेंट्स में आप एंटीबायोटिक देंगे तो उनकी इम्यूनिटी काफ़ी वीक होती है, जिसकी वजह से उनको बार बार वो रिपीट होता है, रिकरेंट हो जाता है कि हर सेकेंड डे उसकी रनिंग नोज स्टार्ट हो जाता है। और रनिंग नोज की मेडिसिन देने में सबसे ज़्यादा साइड इफेक्ट होता है कि जैसे ही वो आपकी रनिंग नोज की मेडिसिन लेते हैं तो वो रनिंग नोज की मेडिसिन क्या करती है, आपके म्यूकस को ड्राई करती है, जिसकी वजह से आपको खांसी स्टार्ट हो जाती है बच्चों में। तो ये सारी चीज़ें देखेंगे कि इसलिए आज मैं कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बताना चाहती हूँ। तो होम्योपैथिक मेडिसिन जो सबसे पहले होती है, अगर बच्चे को स्नीजिंग आ रही है, छींकें आ रही है, तो उसके लिए आर्सेनिक मेडिसिन हो जाती है। और अगर उसको साथ में रनिंग नोज है, वाटरी डिस्चार्जेस है और वेदर जो है हॉट एंड कोल्ड है, गर्मी का समय है, तो उसमें नाइट्राम्यूर मेडिसिन आ जाती है। बट ऑल वेदर के लिए सबसे अच्छी होती है, अगर स्नीजिंग के साथ कोल्ड है तो वो है आपकी सेबेडेला। देन इसके अलावा मैं बताऊंगी, अगर रनिंग नोज में थिक डिस्चार्जेस आ रहे हैं, कई बार आपने देखा होगा बच्चों की नोज जो स्टफ हो जाती है, एकदम थिक डिस्चार्जेस, येलोइश डिस्चार्जेस आते हैं और वो उनकी प्रोसेस काफ़ी लॉन्ग टाइम तक रहती है और लंबे समय तक उनको थिक डिस्चार्जेस नोज से बहते रहते हैं, बने रहते हैं। तो उसके लिए जो मेडिसिन हो जाती है वो होती है एलियमसिपा। एलियमसिपा मेडिसिन ऐसी है कि ये एक क्रॉनिक मेडिसिन है जो कि आपको सिंगल डोज में ही बहुत अच्छा वर्क करना दिखा देती है। और इसके साथ साथ अगर बच्चों में स्टफ नोज ब्लॉक की प्रॉब्लम हो जाती है, अगर कभी भी सर्दी हो जाती है तो उसकी वजह से वो फीड नहीं कर पाते हैं, नोज ब्लॉक होती है, सांस नहीं ले पा रहे हैं और फीड नहीं कर पाते इसकी वजह से, तो उसके लिए जो मेडिसिन होती है वो है अमोनियम कार्ब। अमोनियम कार्ब जो मेडिसिन होती है, जो कि आपके बच्चों में स्नोरिंग हो रही है, आपको नोज ब्लॉक हो रही है, सांस नहीं ले पा रहे हैं, सफोकेशन हो रहा है, तो उसके लिए सबसे अच्छी मेडिसिन है अमोनियम कार्ब। देन इसके अलावा अब मैं आती हूँ कफ पे। जैसे कफ खांसी आना, तो ड्राई कफ अगर बहुत ज़्यादा है, चेस्ट से साउंड्स आ रही हैं, विजिंग साउंड्स आ रही हैं, तो उसमें मेडिसिन हो जाती है आपकी ब्रायोनिया। ब्रायोनिया मेडिसिन के साथ साथ अगर आपको कफ आपका साथ में बलगम टाइप का है, गले में फंसा हुआ लगता है, बच्चा वोमिट कर देता है, तो उसमें मेडिसिन हो जाती है इपिकॉक। और इसके साथ अगर वो पूरा नहीं निकाल पाता है, गले में बहुत उसको इन्फेक्शन लगता है जिसकी वजह से वो दूध भी नहीं पी पाता है, तो उसमें मेडिसिन हो जाती है एंटिमटार्ट। तो आज मैंने बहुत सारी मेडिसिन बताई इन्फेंट्स के लिए स्पेशली, जिसमें उनको कोल्ड कफ का जो बहुत ज़्यादा कॉमन चीज़ हो गई है, जो उनको मंथ में 2 से 3 बार 4 बार भी हो जाता है, तो इससे आप जो होम्योपैथिक मेडिसिन अगर यूज़ करते हैं तो इससे आपके बच्चे की इम्यूनिटी भी बढ़ेगी और साथ ही साथ जो कंडीशन है वो भी तुरंत रिजल्ट मिलते हैं, ऐसा नहीं है कि डिलेड रिजल्ट देगी। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना ज़रूरी होता है। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।